युगों युगों से विश्व पटल पर जिसकी कीर्ति गढ़ी हुई है, अवनी और अंबर तल में जो भय रहित खड़ी हुई है, और जिसके मस्तक को हिमालय सदा चूमता रहता है, और जिसके चरणों को सागर का जल धोता रहता है। अनंत युगों से जिसके खातिर सौर गाथाएं लिखी गई, वेद पुराण धर्म ग्रंथ और कविताएं लिखी गई। धमनियों का लहू बहाकर जिसे वीरों ने सींचा है, और करोड़ों पुण्य आत्माओं ने जिसके भाग्य को खींचा है। उसी माँ भारती के दामन की स्वर्ग गाथा मैं पढ़ रहा हूँ, और कुछ वीरों की वीरता को आज कलम से गढ़ रहा हूँ। सस्य श्यामला वसुधा का गौरव विदीर्ण करने को, कुछ गिदड़ों की मनसा थी सिंह से बाह उलझने को, भरतवंश के लोगों पर अपना ध्वज लहराने को, और कुछ कुत्तों की फौज चली थी शेर पर विजय पाने को। वो भूल गया यहाँ पसीने से भाग की रेखा खींची जाती है, यहाँ धरती जल से नहीं लहू से सींची जाती है। सेना अस्मित होकर करने तकरार खड़े थे जी, पर चाइना को आईना दिखाने हम भी तैयार खड़े थे जी। ऊंची कौम का आदेश आया, ऊंची कौम का आदेश आया कि पीछे तुम सब हट जाओ, क्षमता नहीं हमारी उतनी, युद्ध लड़ने तुम मत जाओ। उस वक्त सीमा पर 114 वीर अड़े थे जी, यदुवंश के लाल जन रक्षक वीर अहीर खड़े थे जी। उबल उठा खून हीरो का कायरता की बातें सुन, बोले दामन में दाग लगाने की बात तुम रहे हो बुन। अरे फूल अमन के खिलते नहीं है कायर की परिपाटी में, कायर मरे पड़े रहते हैं गांव शहर की घाटी में। और चीख चीख कर धरती की आवाज मुझे पुकारेगी, और पांव पीछे खिंच गए तो भारत माँ मुझे धिक्कारेगी। कायरता का दाग लगा भला जीवन किस हालत में बीतेगा, जितना समय बचा जीवन का लालत में बीतेगा। दादा कृष्ण का नाम लेके यदुवंशी योद्धा लड़ गए, कुछ उड़े बमबारी से कुछ धरती में ही गड़ गए, पर माँ की आबरू बचाने में कोई नहीं पीछे पांव हटाता है। ये महासमर हर बार और भी गहरा होता जाता है। भारत माँ के चेहरे को निहारते चले गए, वंदे मातरम के बोल पुकारते चले गए। ना बम ना गोला ना बचा बारूद था, पर बंदूक की नोक से गर्दन उतारते चले गए। एक तरफ थी फौज भारी, ये बचे थे केवल 100, फिर भी शत्रु को जमीन में गाड़ते चले गए। दहल गई ये जमीन, दहल गया ये आसमां, दहल गई सृष्टि सारी, दहल गया ये जहां। ना आस ही बची थी ना विश्वास ही बचा था, पर शेरनी के पुत्र वे दहाड़ते चले गए। और सूर्य के साथों घोड़े ने भी रास्ते बदल लिए, चंद्र इंद्र यमदूत का पास भी मचल गए। ब्रह्मा जी की लेखनी में भी स्याही जम गई, विष्णु के सुदर्शन की गति मंद पड़ गई, शिव जी के त्रिशूल का तेज फीका पड़ गया। यादवों की वीरता देख स्वयं काल डर गया, प्रचंड शौर्यता को देख शत्रु हांफने लगा, रक्त की धारा बही ब्रह्मांड कांपने लगा। जो भी आया रास्ते में मारते चले गए, और रक्त पी के शत्रु को वो फाड़ते चले गए। देश और यादवों के सर को ना झुकने दिया, गोली खाई वक्ष पर कदम ना रुकने दिया। रिजांगला की धरती पर फिर शुरू हाहाकार हुई, उसी दिन से पूरे विश्व में यादवों की जय जयकार हुई। बिना गर्दन का मोल लिए दुश्मन से वे लड़ गए, और इतिहास के स्वर्णिम अक्षर में अपना नाम गढ़ गए। गोवर्धन पर्वत रुके, रुके इंद्र का नीर, भय चिंता वह ना करे जिसके मित्र अहीर।